हेलो एवरीवन, वेलकम टू सर्कल ऑफ लाइफ। पिछली बार हमने बात की कि किस तरह से हम अपने बच्चों को विंटर्स में प्रोटेक्ट कर सकते हैं कोल्ड एंड कफ से। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि इतनी प्रोटेक्शन के बाद भी हमारे बच्चों को कोल्ड या कफ हो ही जाता है। विंटर सीजन बहुत ही हार्श रहता है, स्पेशली नॉर्थ इंडिया में। एंड हम अवॉइड करते हैं अपने बच्चों को मेडिसिन देना, क्योंकि वो सिर्फ इन चीजों को सप्रेस करता है। हमें अपने बेबीज को इन मेडिसिन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं बनाना है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कुछ ऐसी होम रेमेडीज जो हम यूज कर सकते हैं जब हमारे बेबीज को कोल्ड या कफ हो जाता है। दे आर रियली वेरी बेनिफिशियल एंड आपको कोई भी मेडिसिन देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जब बेबीज को बहुत ही ज्यादा सिवियर कंडीशन हो जाए, फीवर हो जाए, तभी आप डॉक्टर के पास उन्हें लेकर जाएं, उनसे मेडिसिन लेकिन थोड़ा बहुत अगर सर्दी जुकाम है तो वो घर की कुछ होम रेमेडीज से भी ठीक हो सकता है। तो आइए डिस्कस करते हैं। इन रेमेडीज से पहले प्लीज जाकर नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको मेरी आने वाली वीडियोस के बारे में नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा एंड आप उन वीडियोस को मिस कर सकते हैं। तो प्लीज सब्सक्राइब करें, उसके साथ जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें एंड में इस वीडियो को लाइक जरूर करें। जब भी आपके बेबीज को कोल्ड या कफ हो जाए तो अपने बेबीज को ब्रेस्ट फीड कराएं। अगर आपका बेबी अभी भी ब्रेस्ट मिल्क ले रहा है तो उसे ज्यादा से ज्यादा फीड कराने की कोशिश करें, क्योंकि ब्रेस्ट फीड में कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स, कुछ ऐसी एंटीबॉडीज होती हैं जो बच्चे के अंदर छोटी मोटी बीमारियां लग जाती हैं, वो उससे क्योर करने में हेल्प करती है। नेक्स्ट पॉइंट इज स्टीम आप अपने बेबीज को दे सकते हैं। इसका एक तरीका होता है, आप बाथरूम में जाकर अपने स्टीमर में पानी भर के स्टीमर को ऑन कर दे एंड 10 मिनट के लिए उसे बंद कर दे, उस रूम को बंद कर दे। एंड जब आप 10 मिनट के बाद उस रूम को खोलेंगे तो पूरी स्टीम वहां पर भर जाएगी। तब आप अपने बेबी को वहां ले जाकर उसके साथ बातें कर सकते हैं, थोड़ी देर उसे वहां बिठाकर रखें ताकि वो जो स्टीम है उससे उसका जो नोज में स्टफीनेस हो गई है वो सारी मेल्ट हो जाए एंड वो जो कोल्ड की दिक्कत उसे आ रही है वो उसकी ठीक होने लगे। आप मस्टर्ड ऑयल में अजवाइन और लहसुन डालकर गरम करके उससे एक तेल बना सकते हैं, जिससे कि बच्चों को कोल्ड के टाइम पर बहुत बेनिफिट मिलता है, बहुत आराम मिलता है। रात को आप सोने से पहले उनकी इस तेल से मालिश करें। नेक्स्ट सुबह आप देखेंगे कि उनकी जो चेस्ट है वो थोड़ी थोड़ी क्लियर होने लग गई है। आप मस्टर्ड ऑयल ले उसे गैस पर रखें, थोड़ा तेज गरम कर दें। जैसे ही वो उसमें से धुआं निकलने लगे तो उसमें लहसुन की 4-5 कलियां डाल दें एंड जैसे ही आप देखेंगे कि थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने लग गया है लहसुन, तो गैस को बंद कर दें एंड उसमें अजवाइन डाल दें। हमें अजवाइन और लहसुन को काला नहीं करना है, बस थोड़ा सा उसे ब्राउनिश कलर में लेकर आना है। जैसे ही वो ठंडा हो जाए आप इसे स्ट्रेन कर ले अच्छे से एंड इस तेल की मालिश आप अपने बेबीज की चेस्ट पर अच्छे से डाउनवर्ड डायरेक्शन में करें। बैक पर इस तेल को लगाएं, हाथों पर लगाएं, इस साइड पर एंड पैरों के तलवों पर लगाएं। अच्छी तरह से बच्चे की मालिश करें। आप नोटिस करेंगे कि अगली सुबह आपका बेबी एकदम फ्रेश उठा है एंड थोड़ा सा उसका कोल्ड ठीक हो गया है। हम सब जानते हैं कि बेबीज को हम विक्स वेपोरब नहीं लगा सकते, ये रेकमेंडेड नहीं होता, इसलिए हम घर पर ही अपना एक विक्स वेपोरब रेडी करेंगे। आप घी को गैस पर रखें, उसे गरम करें। जैसे ही वो थोड़ा तेज गरम हो जाए गैस को ऑफ कर दे और उस बर्तन को नीचे उतार ले और उसमें कपूर डाल दे। जैसे ही आपका कपूर सारा मेल्ट हो जाएगा, मेक श्योर कि आपकी गैस बंद हो एंड वो बर्तन गैस से नीचे हो, नहीं तो आग लगने का डर रहता है। आपका कपूर मेल्ट हो जाएगा, उसे ठंडा करें। जैसे ही वो थोड़ा ठंडा हो जाए तब अपने बेबी को अप्लाई करें।
वैसे ही उसकी चेस्ट पर, बैक पर, हाथों पर एंड तलवों पर। नेक्स्ट होम रेमेडी इज आप हींग, अजवाइन और लहसुन की एक पोटली बना सकते हैं। वो अपनी बेबी के नोज के पास रखे ताकि वो उस चीज को इनहेल करते रहे एंड उनके जो नोज में म्यूकस जम गया है उससे वो मेल्ट होता जाए। कुछ नहीं करना है, आपको तवे को गरम करना है, उस पर अजवाइन, हींग और लहसुन की कुछ कलियां डालकर थोड़ी सी रोस्ट करनी है। जैसे ही आपको लगे कि वो थोड़ी सी रोस्ट हो गई है, उन्हें एक कपड़े में लपेटकर एक पोटली आपको बना लेनी है। जैसे ही वो थोड़ी सी गुनगुनी गर्म होगी तो आप अपने बेबी के चेस्ट पर उसे रख सकते हैं एंड थोड़ी थोड़ी देर बाद उसे आप बेबी को स्मेल भी करवा सकते हैं ताकि जो म्यूकस जम गया है वो अच्छे से मेल्ट हो सके। सो आई होप आपको ये होम रेमेडीज अच्छी लगे। आप भी अपने बच्चे के लिए यूज कर सकते हैं अगर उन्हें कोल्ड और कफ की प्रॉब्लम आ रही है एंड अगर आप उन्हें मेडिसिन नहीं देना चाहते हैं तो ये होम रेमेडीज आप यूज कर सकते हैं अपने बेबी के कोल्ड एंड कफ को ठीक करने के लिए। प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। विल सी यू नेक्स्ट टाइम।